अधिकारी मौके पे आए थे, साथ में तहसीलदार जी आए थे। इरफान के परिवारजन और संघर्ष समिति के हमारे सदस्य साथी एसडीएम साहब की अध्यक्षता में चौकी में मीटिंग हुई। सारी विस्तृत इरफान के पिताजी और इरफान के भाई जावेद भाई के साथ सारी बातें करने के बाद रिजल्ट ये आया। 3 दिन से यहाँ यदि वो न्याय देते तो 3 दिन बैठने की जरूरत ही नहीं पड़ती। मुआवजे की बात भी उन लोगों ने कही कि भाई हम मुआवजा देना चाहते हैं, लेकिन परिवारजन और संघर्ष समिति के सदस्यों ने कल से ही मना कर दिया था कि हमें मुआवजा नहीं चाहिए। न्यायोचित जो जिन लोगों ने गलती की है, लगातार परसों सायंकाल से हम इस बात का प्रयास कर रहे हैं कि जिन लोगों ने इरफान भाई को काम पे रखा, जहां जो मकान बन रहा है उस जगह का नियमन है कि नहीं, नगर परिषद ने जहां भवन बन रहा है उस जगह का मकान की परमिशन दे रखी है कि नहीं दे रखी। ये परसों से लगातार हम लोग मांग कर रहे हैं, परिवारजन मांग कर रहे हैं, आप लोग मांग कर रहे हैं। अब तक न तो उन्होंने ये बताया कि इस जगह का नियमन किया हुआ है, अब तक न उन्होंने ये बताया कि इस भवन की हमने परमिशन दे रखी है। कल बड़ी मुश्किल से तमाम लोग एसपी साहब के पास एक काफिले के रूप में हम लोग गए। वहां जाने के बाद वो मुकदमा दर्ज करने के लिए तैयार हुए। मुकदमा दर्ज किया। उन्होंने एक सोचे समझे अपने हिसाब से जो मकान का ओनर होता है, क्योंकि ओनर पे मुकदमा नहीं दर्ज होने के बाद अपने आप 3 ठेकेदार वो कह देंगे हमारा क्या लेना देना। मकान मालिक को उन्होंने बचाया। सुबह जावेद भाई ने ऑनलाइन वो FIR दर्ज की, उसकी कॉपी निकलाई, तब हमें पता चला कि मकान मालिक का उसमें नाम नहीं है। ये सारी विस्तार से वहाँ हमने बातें की है। अंत में वो इस बात के लिए तैयार हुए हैं कि हमें मकान मालिक जो उसका नरपत सिंह है उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करेंगे। 3 लोगों के खिलाफ जो पवन, सतपाल और सुभाष, उन 3 के खिलाफ पहले से मुकदमा उन्होंने दर्ज कर रखा है। हम इसका जल्दी अनुसंधान स्टार्ट कर देंगे। साथ में ही एसडीएम साहब ने बात की नगर परिषद के कमिश्नर से, वो कमिश्नर स्वयं भी यहाँ आ रहे हैं। उस मकान को सीज करते हुए वहाँ नोटिस चस्पा कर देंगे। एक कॉपी लेके परिवारजन जो बैठे हैं, संघर्ष समिति बैठी है, उनके पास वो उसकी कॉपी यहाँ लेके आ रहे हैं। ये सारी बातें हुई हैं, इसलिए आधे घंटे उनका इंतजार करते हैं। आधे घंटे में यदि वो कार्रवाई उसका नाम नहीं जोड़ते हैं जो ओनर मकान का उसका, प्लस उस मकान को सीज नहीं करते हैं, तो आधे घंटे बाद में हम लोग एक बड़े पड़ाव के रूप में एसपी कार्यालय का और जिलाधीश कार्यालय का घेराव करेंगे और वहीं फिर बैठ के और ये लगातार अपना धरना वहाँ स्टार्ट कर देंगे। इसकी जिम्मेदारी प्रशासन की होगी। या तो मीडिया के माध्यम से वो हमारी बात सुन रहे हैं तो आधे घंटे में ये कार्रवाई कर दें। यदि आधे घंटे में कार्रवाई नहीं करेंगे तो अगला कदम हमारा, अगला पड़ाव संघर्ष समिति ने और परिवारजनों ने इस बात के लिए तय किया है कि अगला पड़ाव हमारा फिर कलेक्टेड होगा, जहाँ एसपी ऑफिस और अपना जिलाधीश कार्यालय को वहीं घेराव करेंगे और वहीं धरना करेंगे। ये बातें हमारी उनके साथ हुई हैं। तमाम लोग इस बात में भाई आप सहमत हो? हाथ खड़ा करके तमाम लोग इस बात का आश्वस्त है कि संघर्ष समिति और उनके परिवारजन ये तय करके आए हैं। ये सारी बातें आपको विस्तार से मैंने यहाँ बताई। आधे घंटे तक इंतजार करेंगे। आधे घंटे के बाद में हम एक कतार के रूप में शांतिपूर्ण रूप से, कोई व्यवधान नहीं करना है। वहाँ जाके कलेक्टर के जिंदाबाद जिंदाबाद, हमारी एकता जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद न्याय के लिए कौन लड़ेगा हम लड़ेंगे न्याय के लिए कौन लड़ेगा हम लड़ेंगे इनकलाब जिंदाबाद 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 भाई को न्याय दो भाई को न्याय दो चाहे जो मजबूरी हो हमारी मांगे पूरी हो चाहे जो मजबूरी हो हमारी मांगे पूरी हो भाई को न्याय दो भाई को न्याय दो पुलिस प्रशासन होश में आओ